क्या आपको पता है कि टर्मिनेटर 3 राइज ऑफ द मशीन्स के बारे में डायरेक्टर जोनाथन मोस्टो ने ऑडियो कमेंट्री में रिवील किया कि जिस सीन में टीएक्स के ब्रेस्ट एक्सपैंड होते हैं उसे परफेक्ट करने के लिए कई रीटेक्स करने पड़े। इफेक्ट्स टीम ने इन्फ्लेटेबल एयर ब्लैडर्स डिजाइन किए थे जो क्रिस्टाना लोकेन की शर्ट के नीचे लगाए गए थे ताकि ये इफेक्ट क्रिएट किया जा सके। लेकिन ये डिवाइसेस काफी टेम्परामेंटल थे और शूट के दौरान बार बार इश्यूज क्रिएट कर रहे थे। कभी कोई ब्लैडर बर्स्ट हो जाता था तो कभी वो अनइवनली इन्फ्लेट होते थे या पूरी तरह फेल कर जाते थे। इन मलफंक्शंस की वजह से इस सीन को 19 बार रीशूट करना पड़ा ताकि फाइनल रिजल्ट सही आ सके।